अरे हिमांशु भाई, तुम बता रहे थे कि मेरे पास ऐसा कबूतर है जो पानी पिया के उड़ाना पड़ता है। हाँ भाई है। दिखा दो उसको। भाई मैं नहीं दिखाऊंगा। क्यों? भाई लाइक करते नहीं, सब्सक्राइब करते नहीं। अरे लाइक सब्सक्राइब कर लेंगे भाई लोग। चलो दिखा दो उसको। देखो भाई सिरंज में पानी भरते हैं हम। ये देखो हिमांशु भाई ने पानी भर लिया और प्या के उड़ाएंगे। फटाफट प्या के उड़ा के दिखाओ। देखते हैं उड़ता है कि नहीं प्या के। पानी पिया। इसको हम पानी पियाते हैं। देखो भाई जल्दी पिया दो, टाइम नहीं है हमारे पास। ये देखो हिमांशु भाई ने पानी पिलाया। देखो भाई ये उड़ जाता है आसमान में। देखो भाई उड़ गया कबूतर।